संभल में फिर चला प्रशासन का बुलडोजर। पाप मोचन तीर्थ के रास्ते पर अवैध अतिक्रमण हटाया गया। एमपी के उज्जैन में प्रशासन की बुलडोजर कार्रवाई। निजामुद्दीन कॉलोनी के 257 मकानों के अतिक्रमण पर चला बुलडोजर। कानपुर में प्रशासन का बुलडोजर एक्शन। 70 करोड़ से ज्यादा की जमीन अवैध कब्जेदारों से मुक्त कराई। अयोध्या में सीएम योगी का बड़ा बयान। बोले, हम एक होंगे तो सनातन और देश दोनों मजबूत होंगे। योगी बोले, अयोध्या में ये सब एक दिन में नहीं हुआ, इसके पीछे लंबा संघर्ष था। हम इसके लिए जीवन खपाने वाले संतों, राम भक्तों और कार सेवकों के कर्जदार हैं। प्राण प्रतिष्ठा की पहली वर्षगांठ के मौके पर अयोध्या पहुंचे सीएम योगी आदित्यनाथ। राम मंदिर में पूजा पाठ कर रामलला के दर्शन किए। पंजाब से दौड़ लगाकर अयोध्या पहुंचे बच्चों को सीएम योगी ने मंच पर किया सम्मानित। मोबाइल भी गिफ्ट किया। रामलला प्राण प्रतिष्ठा की पहली वर्षगांठ पर दर्शन के लिए हजारों की संख्या में पहुंचे भक्त। आज से 13 जनवरी तक होंगे कई उत्सव। राम मंदिर की पहली सालगिरह पर रामलला की तरह सजकर महाराष्ट्र से अयोध्या पहुंची एक बच्ची। देखने के लिए लगी भीड़। रिढाला से आप विधायक मोहिंदर गोयल को दिल्ली पुलिस का नोटिस। फर्जी आधार डॉक्यूमेंट मामले में जांच में शामिल होने के लिए बुलाया गया। अवैध बांग्लादेशियों को लेकर शक के घेरे में आप विधायक। फर्जी दस्तावेज मामले में गिरफ्तार शख्स के पास से मिली थी आप विधायक के सिग्नेचर के डॉक्यूमेंट। दिल्ली पुलिस ने पिछले साल के आपराधिक आंकड़े जारी किए। 2023 के मुकाबले रेप, हत्या और लूट के मामलों में कमी आई। दिल्ली पुलिस के मुताबिक 2024 में रेप के 2076 और छेड़खानी के 2037 मामले दर्ज हुए हैं। मुंबई के वसई में ज्वेलरी शॉप में डकैती। 50 तोला सोना लेकर फरार हुए चोर। दिल्ली के बीकाजी गांवा प्लेस फ्लाईओवर पर सड़क हादसा। तेज रफ्तार 2 गाड़ियां आपस में टकराई, एक की मौत। यूपी के भदोही में घने कोहरे के चलते सड़क पर हादसा। नेशनल हाईवे पर 8 गाड़ियां आपस में टकराई। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में जबरदस्त बर्फबारी। नजारा हुआ खूबसूरत। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में तापमान गिरने से कड़ाके की ठंड। मशहूर डल झील की सतह पर जमी बर्फ की परत। पुंछ में भी जबरदस्त बर्फबारी। सड़कों पर बिछी बर्फ की सफेद चादर। यातायात प्रभावित।